जय हिंद। आप में से बहुत से लोग रेलवे में सफ़र करते समय ट्रैक के किनारे इस शेप का ये एल्युमिनियम का बॉक्स जरूर देखे होंगे। ये क्या करता है, ट्रैक से गुजरने वाली जो ट्रेनें होती हैं उनका स्पीड, डायरेक्शन और उनके पहियों को गिन लेता है, एक्सल को गिनता है, पहिया नहीं एक्सल। अभी समझेंगे हम वो क्या होता है, कैसे इसको फिट किया जाता है। तो ये एक तरह का स्टोरेज डिवाइस है। इसके एल्युमिनियम बॉक्स को खोलिएगा तो इसके अंदर एक डिवाइस मिलेगा जो स्टोर करके रखता है, और इस डिवाइस से एक वायरिंग के थ्रू इस पटरी पे कनेक्ट किया जाता है। यहाँ देखिए इस पटरी पे ऐसे कनेक्ट कर दिया गया है। जैसे यहाँ से चक्का गुजरेगा वो काउंट कर लेगा कितना चक्का गुजरा है। आप कहिएगा कि चक्का को काउंट करके क्या होगा। ये जो एल्युमिनियम के एक्सल काउंटर बॉक्स जो बोले जाते हैं इसे, ये हर 4-5 किलोमीटर पे लगाए जाते हैं। जैसे मान लिया कि कोई ट्रेन गुजरी है तो 5 किलोमीटर पहले जितने चक्के उसमें थे वो भी उतने ही चक्के आगे भी होने चाहिए। इस चक्के को गिन के हम ये बता सकते हैं कि पूरी ट्रेन गुजरी है या नहीं। ऐसा तो नहीं है कि ट्रेन को बीच में हादसा हो गया, 2 बोगी पीछे का छूट गया और ट्रेन चली गई। अब बोगी के अंदर बैठे हुए लोग सोच रहे हैं कि ये ट्रेन रुकी हुई गई, उसको थोड़ी ना झांक के कोई देखता है कि इंजन है कि चला गया। समझ में आया? तो ये एक्सल कैसे काउंट किया जाता है। एक्सल समझिए क्या होता है। ये चीज़ होती है बोगी। हालांकि जब हम आपको रेलवे का वैग 12 लोकोमोटिव पढ़ा रहे थे तो उसमें बोगी में अंतर समझा दिए थे। इसमें हम लोग नहीं बैठते, हम लोग बैठते हैं कोच में। कोच समझा देंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये बोगी हो गया। एक बोगी में ना यहाँ पे 4 चक्के दिखते हैं। हालांकि अगर कोको टाइप का बोगी रहेगा तो उसमें 6 चक्के दिखेंगे। बोबो और कोको ये हम पढ़ा दिए हैं वैग 12 में। तो देखिए ये चक्का हो गया ये। अब ये तो 4 चक्के दिख रहे हैं, तो इन चक्के को जोड़ के कौन रखता है, तो इन्हें जोड़ के रखता है एक्सल। तो ये एक्सल, इधर एक्सल, यानी एक बोगी में आपको 2 एक्सल मिलेगा। इसी पे चक्के जुड़े रहते हैं। समझ में आएगा? 2 एक्सल मिलेगा। अब बात करते हैं एक ट्रेन के डिब्बे में ऐसी कितनी बोगी होती है। तो ऐसी ऐसी आपकी 2 बोगी मिलेगी एक डिब्बे में। यहाँ भी एक एक्सल होगा, यहाँ भी एक एक्सल होगा, और एक एक्सल यहाँ होगा, एक एक्सल यहाँ हो गया। यानी एक बोगी में कितने एक्सल मिल गए? 4। अब सपोज कीजिए कि कोई 10 बोगी की ट्रेन है तो उसमें कितने आपके एक्सल मिलेंगे? 40 एक्सल मिल जाएंगे अगर 10 बोगी की ट्रेन है तब। अब जो एल्युमिनियम बॉक्स होता है ये क्या करता है, गिन लेता है। अगर मान लीजिए यहाँ से 10 बोगी की ट्रेन गई ना तो वो गिन लेगा कि भैया इसमें 40 एक्सल है, और तुरंत अगले 5 किलोमीटर दूर अगले बॉक्स को इन्फॉर्म कर देगा कि जो इधर से गाड़ी गई है ना उसमें हम काउंट किए हैं 40 था। देखो तो 40 जा रहा है कि नहीं। अगर 40 उस बॉक्स को भी पार करके निकलेगा वो तो ढप ढप करके गिन लेगा इसी में से। 40 निकल गया तो कोई दिक्कत नहीं। अगर 40 से कम हो गया तो ये वाला जो बॉक्स होता है ऑटोमेटिक अगला सिग्नल को रेड कर देगा और मैसेज भेज देगा अपने नियरेस्ट रेलवे स्टेशन को कि भैया ये देखिए 40 गो एक्सल होना चाहिए, ससुरा 5 गो छोड़ के आया है, कहीं उलट दिया होगा, कहीं दूसरा का बोगिया, चेक करिए। तुरंत इमरजेंसी डिक्लेयर्ड हो जाता है। रेलवे के स्टाफ, RPF, GRP सब आ जाते हैं कि आखिर इसका 1-2 बोगी कहाँ रह गया। तो बीच में देखा जाता है कहीं हुक छूट तो नहीं गया है उसकी कॉपलिंग। इसको वीडियो के माध्यम से समझिए, आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ ये एक्सल काउंटर बॉक्स लगा हुआ है और यहाँ अभी ट्रेन नहीं आ रही है। अब जैसे ये एक्सल काउंटर बॉक्स जो होता है यहाँ से अब ट्रेन आ रही है तो ये क्या करेगा, नीचे से काउंट कर लिया। देखिए यहाँ से मैसेज चला गया इसके अंदर। अब ये इसके बॉक्स में देखिए इसकी स्पीड बता रहा है 263 किलोमीटर, डायरेक्शन उस डायरेक्शन में। और वही अगर इधर से भी कोई ट्रेन आएगी, जैसे ये तो कोई छोटा सा इंजन टाइप का है कुछ, इसकी स्पीड कम है तो इसको भी बता देगा। यहाँ स्पीड बता दिया, यहाँ एक्सल काउंट करके इस डिवाइस में रख देगा। तो ये बड़ा जरूरी होता है। कितनी भी तेजी से स्पीड से ट्रेन आएगी उसके एक्सल को काउंट करेगा और इसको तुरंत भेजेगा अगले स्टेशन पे कि इस ट्रेन में इतने एक्सल हैं, इतना ही एक्सल पार होना चाहिए। इससे ही पता चलता है कि ट्रेन सेफली एंट्री की और निकल गई। ये मैसेजिंग के थ्रू आते रहता है, वायर के थ्रू, पूरा अंदर वायर बिछा रहता है। ये बहुत ज़रूरी है। लोडेड गाड़ियों के लिए भी, मालगाड़ियों वगैरह के लिए भी एक्सल को काउंट किया जाता है ताकि इसको भी सेफ डिलीवरी की जा सके। आप देखेंगे किसी भी एक्सल पे जैसे यहाँ लोड पड़ेगा ये मैसेज भेज देगा, आगे ट्रांसमिट कर देता है। आई होप आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बता देंगे कि ये नीले रंग की ICF कोच क्या होती है और लाल रंग की LHB कोच क्या होती है। आप वंदे भारत यानी ट्रेन 18 के कोच को देखिएगा तो इसे जुड़ा का अलगे है, इसमें खाली एगो शीशा, इसको बर्जर बोलते हैं यहाँ पर। तो ICF, बर्जर, LHB क्या होता है, बोगी क्या होता है, कोच क्या होता है, कंपार्टमेंट क्या होता है, केबिन क्या होता है, लूप क्या होता है, कार क्या होता है, इसके अंदर लॉन क्या होता है, ये सब के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में समझा देंगे। तब तक के लिए जय हिंद।